Hello, my dear children. Today we are going to start with class 7 science, chapter number 8, reproduction in plants. The main aim of this chapter will be modes of reproduction in plants, asexual reproduction in plants, sexual reproduction in plants, dispersal of fruits and seeds. Have a look on warm-up, children. In the previous class, you learned that plants can reproduce from different parts. Look at the picture given below and see if you can match them to the type of reproduction. Reproduction from seeds. Isme kaun hai aisa jo reproduction by seeds kar raha hai? This is your mango tree. Then reproduction from leaves. It is bryophyllum. And reproduction from stem, it could be the rose plant. A multitude of plants graces our surrounding, flourishing in parks, along roadside and elsewhere. Among them, some reproduce through seeds, while the others do so without them. As you have studied previously, reproduction is the process through which living organisms generate offsprings. Now let's discuss into the diverse method of plant reproduction. तो आपने अपने आसपास बहुत सारे plants देखे होंगे बच्चों, जिसमें से कुछ तो reproduce करते हैं by seeds, कुछ अपने ही plant parts से भी reproduction show करते हैं. तो let's discuss them in detail. Now modes of reproduction, children. Reproduction क्या होता है? Reproduction is the process by which an organism produces the another offspring of its own kind to maintain its species. अपनी species को maintain रखने के लिए जब एक organism अपने ही जैसे organism को produce करता है, उसे हम बोलते हैं reproduction. तो mode of reproduction दो type के होंगे, एक होगा asexual reproduction and one will be sexual reproduction. The act of generating offspring of its own kind is known as reproduction. In living organisms, in 6th grade, you studied that flowers serves as the reproductive organ of the plant. However, certain plants do not bear flowers. So how do they reproduce? These plants engage in reproduction without the use of flowers. The various methods of plant reproduction can be broadly categorized into two main categories. One is called as asexual reproduction and one will be sexual reproduction. Asexual reproduction, children, as the name indicate, is reproduction mein male and female gametes are not involved. Any of the plant part can serve one parent can serve as a plant for the purpose of reproduction. Only one parent organism is required for multiplication and formation of new organism, aur ye hota hai bina seeds ke. The various methods of asexual reproduction in plants are given further. Sabse pehla method hai fragmentation. Fragmentation bacho, isme kya hota hai, plant ki body jo hai wo do parts mein break kar jati hai aur dono hi parts, dono hi fragments jo hai as a new individual behave karna shuru kar dete hain. Isiliye isko bola jata hai fragmentation. Fragmentation is easily seen in case of algae like Spirogyra. A very common way of reproduction in algae and mosses is fragmentation. The filament of the organism breaks into two or more fragments due to force of wind or water. Each piece of fragments develops into a new individual fragment. This is commonly seen in case of Spirogyra. The second is spore formation. Children, इसमें ना क्या होता है? Spores बनते हैं sporangia के अंदर. और जब उन्हें favorable conditions मिलती है, जैसे एक मटर का दाना burst करता है ना, ऐसे ही ये भी burst करते हैं. और जहाँ-जहाँ पे spores गिरते हैं, अगर वहाँ उन्हें favorable conditions मिल जाती हैं, तो वो develop कर जाते हैं new organism में. Now spore formation can be easily seen in case of bread mold. आपने देखा होगा कभी कभी आप bread लेकर आते हो और अगर वो stale हो जाती है, पुरानी bread हो जाती है, तो उसके ऊपर green color के patches बन जाते हैं. वो actually क्या होते हैं? वो होते हैं bread mold. जो कैसे reproduce करते हैं? By the process of spore formation. तो यहाँ पे spores जो हैं ये store हो जाते हैं sporangia के अंदर और जब इन्हें favorable conditions मिलती हैं ये burst करते हैं और जहाँ पर भी spores गिरेंगे वहाँ पे नए bread mold का development हो जाएगा. Then you have budding. Budding के अंदर क्या होता है बच्चों? एक small bud जो है वो appear करती है on the parent body.
फिर ये बर्ड जो है ये पेरेंट से न्यूट्रिशन लेकर बड़ी होती जाती है, और जब इसका काफ़ी अच्छा वेट हो जाता है ये पेरेंट से डिटैच होकर नीचे गिर जाती है एंड इट स्टार्ट्स बिहेविंग एज अ न्यू इंडिविजुअल। बडिंग कैन बी ईजिली सीन इन केस ऑफ यीस्ट, या फिर हम इसको हाइड्रा के अंदर भी देख सकते हैं। स्पोर फॉर्मेशन इज ऑब्जर्व इन लोअर एनिमल्स लाइक मॉसेस एंड फर्न्स। व्हेन स्पोर्स ऑफ दीज प्लांट फॉल ऑन सूटेबल मॉइस्ट सरफेस दे ग्रो इनटू न्यू प्लांट। दिस इज अ फॉर्म ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, फॉर एग्जाम्पल ब्रेड मोल्ड। बडिंग इट इज अ मेथड ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन विच पेरेंट्स डेवलप एन आउट ग्रोथ कॉल्ड बड। तो एक बड बन जाती है। The bud grows in size and eventually separates to become a new individual. Budding occurs in both unicellular as well as multicellular organisms. Unicellular organism जैसे कि आप इसको yeast में देख सकते हो, और multicellular organisms जैसे कि हम इसको water plant hydra में देख सकते हैं। A small bud first develops followed by the division of nucleus of the parent cell. One daughter nuclei passes into the bud, which then grows in size and ultimately separates. A parent yeast cell can develop more than one bud. जरूरी नहीं कि सिर्फ एक ही बड बने, बहुत सारी बड्स भी बन सकती हैं। Now vegetative propagation. Children, जरूरी नहीं कि हर प्लांट जो है वो सीड से ही डेवलप हो। कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो अपने डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से भी डेवलप हो सकते हैं, जैसे कि ब्रायोफाइलम में आपने देखा होगा कि नए प्लांट का डेवलपमेंट फ्रॉम लीफ ही हो जाता है। सो ऐसे रिप्रोडक्शन को हम बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन। द रिप्रोडक्शन ऑफ अ न्यू प्लांट फ्रॉम इट्स पार्ट अदर देन सीड इज कॉल्ड वेजिटेटिव प्रोपगेशन और रिप्रोडक्शन। द पार्ट ऑफ द प्लांट दैट कैन रिप्रोड्यूस इंक्लूड्स रनर्स, राइजोम्स, ट्यूबर्स, ऑफसेट्स एंड बल्ब्स, ऑल ऑफ विच आर केपेबल ऑफ गिविंग राइज टू अ न्यू इंडिविजुअल। दीज स्ट्रक्चर्स आर कॉल्ड वेजिटेटिव प्रोपगेशंस। This technique allow plants to grow more faster as compared to plant growth by their seeds. तो ये जो process होता है vegetative propagation का, ये बहुत जल्दी होता है as compared to growth by the seeds. जैसे कि आप आलू, अगर हम आलू को थोड़ा टाइम ज़मीन पे ऐसे ही छोड़ देते हैं तो आप क्या देखते हो, उसके अंदर से ग्रीन कलर की outgrowths आ जाती हैं। अब अगर उस चीज़ को हम लेके मिट्टी में दबा देते हैं तो हम क्या देखते हैं कि वहाँ से पोटैटो प्लांट का डेवलपमेंट हो जाता है। सो हमने कोई सीड्स यूज़ नहीं की, सिंपल आलू की जो आउटग्रोथ थी जिसको हम आए बोलते हैं उसके पार्ट को काट के हमने सॉइल में दबा दिया था और इससे हमारे नए प्लांट का डेवलपमेंट हो गया। सो दिस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन इज कॉल्ड एज वेजिटेटिव प्रोपगेशन। Natural method of vegetative propagation, runners. Many plants have long thin stems called runner that grow horizontally parallel to the ground. तो ये क्या होते हैं, runners जो होते हैं ये ground के parallel grow करते हैं, और most of the runners often takes roots and sprout new leaves wherever it touches the ground. तो जहाँ पर भी ये ground को touch करते हैं ना, वहाँ से नई roots निकल आती हैं, नए plant का development जो है वो हो जाता है। Most types of grasses and the strawberry plant propagate in this manner under natural conditions. Suckers are very similar to runners. Now have a look on activity, children. To observe the formation of bud in yeast, तो इसके लिए आपको चाहिए yeast powder, sugar, warm water, glass slide and compound microscope. आप क्या करोगे, आप 10 ग्राम yeast powder लोगे और उसे डिजोल्व करोगे glass of warm water में। उसमें थोड़ी सी चीनी भी ऐड हम करेंगे बिकॉज शुगर सर्व्स एज अ फूड फॉर द यीस्ट। कीप द सॉल्यूशन इन वार्म प्लेस फॉर एन आवर, पुट अ ड्रॉप ऑफ सॉल्यूशन ऑन अ ग्लास स्लाइड एंड ऑब्जर्व इट अंडर अ कंपाउंड माइक्रोस्कोप। तो आप इजीली बड की फॉर्मेशन जो है वो यीस्ट सेल पे देख सकते हैं। एक्टिविटी 2, टू ग्रो पोटैटोज बाय वेजिटेटिव प्रोपगेशन। इसके लिए आपको एक पोटैटो चाहिए, नाइफ चाहिए, पॉट कंटेनिंग सॉइल एंड वाटर। तो आप ये देखो, ये आउटग्रोथ्स आपको दिख रही हैं। ये आउटग्रोथ्स कब होती हैं, ये जो आई बनी होती है ना पोटैटो में, उसमें ये डेवलप करती हैं। टेक अ पोटैटो विद एन आई, कट द पीस दैट हैज आई इन इट, प्लांट दिस पीस इन अ पॉट कंटेनिंग सॉइल एंड स्प्रिंकल सम वाटर ऑन इट एवरी डे।
ऑब्जर्व द पॉट आफ्टर फ्यू डेज, तो आपको वहां पे क्या दिखेगा, नया प्लांट जो है वो वहां से ग्रो कर जाएगा. हैव अ लुक ऑन ट्रैक योर प्रोग्रेस चिल्ड्रेन. स्टेट वेदर द गिवन स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स. बडिंग इज अ टाइप ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स. बिल्कुल सही बात है, दिस इज ट्रू. तो आप यहां पे लिखेंगे ट्रू. वेजिटेटिव प्रोपगेशन टेक्स प्लेस बाय द लीव्स इन पोटेटोज. फॉल्स. बडिंग टेक्स प्लेस इन ईस्ट. यस, दिस इज ट्रू. इन स्पोर फॉर्मेशन बॉडी ऑफ द ऑर्गेनिज्म ब्रेक इनटू स्मॉल फ्रैगमेंट्स. नहीं, दिस इज फॉल्स. नाउ अदर टाइप ऑफ वेजिटेटिव प्रोपगेशन इज राइजोम. राइजोम मतलब जैसे कि आप जिंजर का ग्रोथ देखते हैं, टर्मरिक जो है हमारी ग्रो करती है, दे आर एक्चुअली द राइजोम्स. राइजोम इज अ पेरिनियल फ्रेशी अंडरग्राउंड स्टेम दैट कंटिन्यूज इट्स ग्रोथ इन सॉयल इनडेफिनेटली, प्रोड्यूसिंग न्यू लीव्स एंड ब्रांचेस जो कि इमर्ज कर जाती हैं फ्रॉम द सॉयल ड्यूरिंग फेवरेबल कंडीशन, जैसे कि जिंजर एंड टर्मरिक. फिर आते हैं हमारे ट्यूबर्स, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, जो आलू होता है इसकी बड को अगर आप ट्रांसप्लांट कर देते हैं सॉइल के अंदर तो वहां से नए प्लांट का डेवलपमेंट जो है वो हो जाता है. देन यू हैव बल्ब्स. चिल्ड्रन यू हैव सीन अनियंस. अगर हम अनियंस को थोड़े टाइम के लिए छोड़ देते हैं तो उनमें से ग्रीन कलर की लीव्स निकलने शुरू हो जाती हैं. अगर हम उस टाइम पे उस अनियन को सॉइल में अच्छे से बारी करते हैं और उसको वाटर करते हैं, उसको फेवरेबल कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं, तो हम क्या देखते हैं कि वहाँ पर नए प्लांट का डेवलपमेंट हो जाता है. बल्ब्स आर जनरली फाउंड इन गार्लिक, अनियंस, लिलीज एंड ट्यूलिप्स. दे आर थिक शॉर्ट अंडरग्राउंड स्टेम दैट कंटेन्स अबंडेंट रिजर्व्स ऑफ फूड. दीज बल्ब्स कंटेन बड्स दैट ग्रो इनटू न्यू प्लांट्स. Onion bulbs, for example, have fleshy modified leaves that are also known as tunicate leaves. Artificial vegetative propagation. Children, जो ये vegetative propagation है, इसे हम artificially भी करवा सकते हैं. तो इस केस के अंदर हम क्या करेंगे, इस केस के अंदर जो हमारे प्लांट आएंगे उनके अंदर वो फेवरेबल conditions होंगी जो हम उनमें डालना चाहते हैं. जो वेजिटेटिव प्रोपगेशन होता है ना बच्चों, उसके अंदर जो नया प्लांट प्रोड्यूस होता है वो अपने पेरेंट की एग्जैक्ट कॉपी होता है. इसीलिए जब हम आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपगेशन कराते हैं तो उसके अंदर हम फेवरेबल कैरेक्टर्स को भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं जो हम अपने नए प्लांट में चाहते हैं. फार्मर्स ऑल ओवर द वर्ल्ड हैव डेवलप्ड सर्टेन मेथड्स ऑफ आर्टिफिशियल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन टू ग्रो प्लांट्स विद डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स. This process known as artificial propagation allows the plant to be grown through artificial method for specific traits. Some methods of artificial propagation are explained below. Now children, cutting is a method, stem cutting is a very important method जिसके through हम नया plant जो है वो उगा सकते हैं. तो इसके अंदर हम क्या करते हैं कि जो भी flower हमें पसंद है, जैसा भी हमें like rose है, bougainvillea है, उसकी हम stem को काटते हैं, स्लाइटली ओब्लीक काटते हैं उसको हम, और उसको हम सॉइल में बरी कर देते हैं, वाटर करते हैं, फेवरेबल कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं, और कुछ टाइम बाद हम क्या देखते हैं कि उसमें से नई लीव्स जो हैं वो डेवलप होनी शुरू हो जाती हैं. सो बाय दिस मेथड हम बहुत सारे प्लांट्स, नए प्लांट्स उगा सकते हैं विदाउट वेटिंग फॉर द फ्लावरिंग टू टेक प्लेस. In plants such as rose, sugar cane, bougainvillea, which have nodes and internodes, stem is obliquely cut and planted in the soil. This stem then grows into the new plant. Through this method, many plants can be grown without waiting for flower maturation or seed formation. Now, activity 3, children. To observe the method of artificial propagation by cutting, आप क्या करोगे? आप एक branch of rose को obliquely काटोगे and plant it in the soil. Water the cutting regularly. After a few days, you will observe that it grows roots and forms new plant. Grafting. Children, grafting jo hai, ye hum karte hain fruit plants ke andar to develop new varieties of fruit. To combine the feature of two plants, hum kya karte hain? Hum jo stem hoti hai, ek healthy plant ki stem ko cut karte hain obliquely. Ise hi hum bolte hain scission. एंड इसको हम इंसर्ट करते हैं दूसरी स्टेम पे, तो जिसको हम बोलते हैं स्टॉक.
दोनों को हम अच्छे से, स्टॉक जो होता है ये डीपली रूटेड होता है सॉइल में, और सीएन जो है ये हम इसके ऊपर अच्छे से लीगेट कर देते हैं, मतलब टाई कर देते हैं। उसके बाद कुछ टाइम में हम क्या देखते हैं कि नए लीव्स का डेवलपमेंट जो है वो इसमें हो जाता है। इन हॉर्टिकल्चर ग्राफ्टिंग इज यूज टू ग्रो फ्रूट प्लांट्स एंड डेवलप न्यू वेराइटीज ऑफ फ्रूट्स। टू कंबाइन द फीचर ऑफ टू प्लांट्स द स्टेम ऑफ अ हेल्दी प्लांट इज कट, जिसे हम बोलते हैं शियन, एंड इंसर्टेड इन टू द स्टेम कट ऑफ अनादर प्लांट, जिसको हम बोलेंगे स्टॉक। The stalk is rooted in the soil and both plants are tied together at the joint. The stalk plant provide nutrient for both of them. After a few days, plants start giving out new branches and displays combined features of both plant. Another method is children is layering. Layering में हम क्या देखते हैं कि जैसे plants होते हैं, jasmine है, grapevine है, cherry है, bougainvillea है and others. हम इजिली जो है लेयरिंग का मेथड अप्लाई कर सकते हैं। यंग ब्रांच इज जेंटली बेंड, जो यंग ब्रांच होगी ना उसे आप सॉइल की तरफ को बेंड करेंगे और जब वो ग्राउंड से टच करे उसको आप डैम सॉइल से कवर कर दो। थोड़े टाइम बाद आप क्या देखोगे कि वहां पर नई रूट्स का जो है वो डेवलपमेंट हो जाएगा। सब्सिक्वेंटली द ब्रांच इज डिटैच फ्रॉम द ओरिजिनल प्लांट, फिर ये ब्रांच जो है डिटैच कर जाएगी और एक नए इंडिविजुअल की तरह बिहेव करना शुरू कर देगी। This procedure is commonly referred to as layering. Tissue culture. Children, tissue culture is another very important method जिसके through हम different plants जो हैं वो laboratory में भी बना सकते हैं। इसके अंदर हम क्या करते हैं, जैसे plants होते हैं, orchids होते हैं, chrysanthemum होता है, asparagus होता है, इनको हम easily grow कर सकते हैं by the method of tissue culture. तो इसमें हम क्या करते हैं, हम एक piece of tissue लेते हैं from the plant एंड प्लेस इट इन अ न्यूट्रिटिव मीडियम, उसको हम लैब में ही न्यूट्रिटिव मीडियम में रख देते हैं। थोड़े टाइम बाद उसके अंदर एक मास ग्रो करता है जिसको हम बोलते हैं कैलस। अब इस स्मॉल पीसेस ऑफ कैलस को लेके हम ट्रांसफर करते हैं डिफरेंट न्यूट्रिटिव मीडियम में ताकि हम इससे नया प्लांट जो है वो ग्रो कर सकें। आफ्टर एडिक्वेट ग्रोथ दीज प्लांटलेट्स आर देन प्लांटेड इन टू द मॉइस्ट सॉइल फॉर फर्दर ग्रोथ। तो अब जब ये प्लांटलेट्स में ग्रो कर जाता है तो इसे हम सॉइल में ट्रांसफर कर देते हैं ताकि नया प्लांट जो है इससे डेवलप कर सके। टिश्यू कल्चर इज यूज फॉर रैपिड वेजिटेटिव प्रोपगेशन एंड फॉर प्रोड्यूसिंग डिजीज फ्री एंड पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट, इसीलिए इसे माइक्रो प्रोपगेशन भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं, क्योंकि हमने इसमें प्लांट का डेवलपमेंट कराया सिर्फ और सिर्फ उसके टिश्यू से, है ना। टिश्यू को हमने कल्चर किया था न्यूट्रिटिव मीडियम में, फिर उससे बना कैलस, कैलस को हमने डिफरेंट न्यूट्रिटिव मीडियम में कल्चर किया जिसकी वजह से बने नए प्लांटलेट्स, और फिर इन प्लांटलेट्स से हमने नए प्लांट्स बनाए बाय सोइंग इट इनटू द सॉइल। एडवांटेजेस ऑफ वेजिटेटिव प्रोपगेशन। चिल्ड्रन, इसमें जो प्लांट्स प्रोड्यूस होते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन से, जो प्लांट प्रोड्यूस होते हैं वो अपने पेरेंट्स की एग्जैक्ट कॉपी होते हैं, बिल्कुल सेम होते हैं, क्योंकि उनका जेनेटिक मटेरियल जो है वो एग्जैक्टली सेम होता है। इट इज़ यूजफुल मेथड फॉर ग्रोइंग प्लांट्स दैट डू नॉट प्रोड्यूस सीड। तो हम इसे सीडलेस प्लांट्स को भी ग्रो ईजिली कर सकते हैं। इट इज़ क्विक एंड इकोनॉमिकल मेथड फॉर लार्ज स्केल प्रोडक्शन ऑफ प्लांट। टिश्यू कल्चर मेथड कैन बी परफॉर्म्ड एट एनी टाइम ऑफ द ईयर। न्यू वेराइटीज विद डिजायर्ड क्वालिटीज कैन बी प्रोड्यूस्ड यूजिंग दिस मेथड। नाउ चिल्ड्रन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एज द नेम इंडिकेट, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो होता है बाय द रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ऑफ द प्लांट, जिसे हम बोलते हैं फ्लावर। अब फ्लावर में भी मेल गेमीट और फीमेल गेमीट या तो दोनों हो सकते हैं, या फिर ऐसे फ्लावर्स भी हो सकते हैं जिसमें सिर्फ मेल गेमीट हो या फिर सिर्फ फीमेल गेमीट हो। तो इस बेसिस पे फ्लावर्स को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, एक बाइसेक्सुअल फ्लावर्स जिसमें मेल एंड फीमेल पार्ट्स बोथ आर प्रेजेंट, या फिर हम उनको कह सकते हैं यूनिसेलुलर प्लांट्स जिसके अंदर या तो सिर्फ मेल गेमीट होगा या फिर फीमेल गेमीट होगा। तो अगर हम फ्लावर की बात करें चिल्ड्रन, तो फ्लावर को हम चार वर्ल्ड्स में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहले आते हैं सेपल्स जो कि ग्रीन कलर के होते हैं, देन वी हैव पेटल्स जिसको हम कोरोला भी बुलाते हैं, दे आर ब्राइटली कलर्ड और स्वीट सेंटेड होते हैं ये। उसके बाद आता है मेल गेमीट जिसको हम एंड्रोशियम कहेंगे, एंड देन फीमेल गेमीट जिसको हम गाइनेशियम कहेंगे। द फॉर्मेशन ऑफ सीड्स अकर विद द हेल्प ऑफ फ्लावर दैट कंटेन्स मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स।
A flower consists of androecium and gynoecium. गाइनेशियम को हम पिस्टल भी बुलाते हैं, कार्पल भी बुलाते हैं. इसके तीन पार्ट्स होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी दैट कंटेन्स ओव्यूल. और एंड्रोशियम को हम स्टेमिन भी कहते हैं. इसके दो पार्ट्स होते हैं, एंथर और एक लॉन्ग फिलामेंट इसमें प्रेजेंट होता है. डू ऑल फ्लावर कंटेन बोथ द रिप्रोडक्टिव प्लांट्स? यस, कुछ फ्लावर्स ऐसे होते हैं जिसमें मेल और फीमेल पार्ट दोनों ही प्रेजेंट होते हैं. जैसे हमने अभी बात करी थी, इनको हम बोलते हैं बायसेक्सुअल फ्लावर्स, जैसे कि रोज हो गया, आपका हिबिस्कस हो गया. तो इनके अंदर दोनों ही पेरेंट्स जो हैं उनके गेमीट्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं. लेकिन कुछ फ्लावर्स ऐसे होते हैं जिसमें या तो सिर्फ मेल पार्ट प्रेजेंट होता है या फिर सिर्फ फीमेल पार्ट प्रेजेंट होता है. ऐसे फ्लावर्स को हम बोलते हैं यूनिसेल्युलर फ्लावर्स, जैसे कि आपका कॉर्न हो गया, बिगोनिया हो गया, पपाया, कुकुम्बर आर द एग्जाम्पल्स ऑफ सच प्लांट्स. इन सेक्शुअल रिप्रोडक्शन न्यू इंडिविजुअल इज प्रोड्यूस्ड बाय द फ्यूजन ऑफ गेमीट्स फ्रॉम टू पेरेंट्स. तो अब फ्यूजन ऑफ टू गेमीट्स होना बहुत ज़रूरी है, तभी तो जायगोट बनेगा जो फर्दर डेवलप करके एम्ब्रियो बनाएगा और या फिर उसके आगे का डेवलपमेंट शो करेगा. Can you think of it how it takes place? तो अब कैसे होगा कि मेल गेमीट जो है वो फीमेल गेमीट तक कैसे पहुँचेगा? तो इट इज़ डन बाय द प्रोसेस कॉल्ड एज पॉलिनेशन. पॉलिनेशन क्या होता है चिल्ड्रन? जो प्लांट के अंदर मेल गेमीट होते हैं उनको हम बोलते हैं पोलन ग्रेन्स. सो ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन्स फ्रॉम वन प्लांट टू द स्टिग्मा ऑफ द अदर प्लांट ताकि वो ओवरी तक पहुँचाए जा सकें, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं पॉलिनेशन. अब पॉलिनेशन भी चिल्ड्रन टू टाइप्स का होता है, एक होता है सेल्फ पॉलिनेशन और एक होता है क्रॉस पॉलिनेशन. सेल्फ पॉलिनेशन का क्या मतलब होता है? व्हेन पोलन ग्रेन्स आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम द एंथर्स टू द स्टिग्मा ऑफ द सेम फ्लावर और द अदर फ्लावर ऑफ द सेम प्लांट. एक ही जगह पे लगे हुए दो फूलों में जब पोलन ग्रेन्स का ट्रांसफर हो जाता है उसे ही हम बोलते हैं सेल्फ पॉलिनेशन. या फिर क्रॉस पॉलिनेशन होता है जब पोलन ग्रेन्स फ्रॉम एंथर्स ऑफ वन प्लांट आर ट्रांसफर टू सम अदर प्लांट ऑफ सेम स्पीशी. अगर रोज के पोलन ग्रेन्स हैं तो वो रोज के ही फ्लावर पे जाकर गिरने चाहिए, रोज के ही स्टिग्मा पे गिरने चाहिए, तभी पॉलिनेशन होगा, तभी फर्टिलाइजेशन होगा. Pollination is the transfer of pollen grains from anthers to the stigma of a flower. This transfer can occur through insects, water or wind. Pollen grains are light and can be easily carried away by wind. When insects visit flowers to collect nectar, pollen grains stick to their bodies. These insects then visit next flower and transfer the pollen grains there. सो पॉलिनेशन दो टाइप की हो गई, सेल्फ पॉलिनेशन एंड क्रॉस पॉलिनेशन. इन दिस टाइप ऑफ पॉलिनेशन पोलन ग्रेन्स आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम एंथर्स टू द स्टिग्मा ऑफ सेम फ्लावर और अनदर फ्लावर ऑफ सेम प्लांट. लेकिन क्रॉस पॉलिनेशन में पोलन ग्रेन्स जो हैं ट्रांसफर होते हैं टू द स्टिग्मा ऑफ सम अदर फ्लावर बट ऑफ द सेम स्पीशी. How does pollination occurs? अब pollination जो है बच्चों different different methods से किया जा सकता है. जैसे कि insects, insects जो होते हैं they are attracted by the sweet smell and the bright color of the petals. तो जब ये insects आके एक flower को visit करते हैं तो pollen grains कैसे होते हैं? बहुत हल्के होते हैं, lightweight होते हैं, powder type के होते हैं. वो उन insects के पैरों में चिपक जाते हैं. अब ये insects जाके बैठा दूसरे फूल पे उसका नेक्टर लेने के लिए, तो वहाँ पर क्या होता है? वहाँ पर पोलन ग्रेन्स जो हैं वो दूसरे फ्लावर पे ट्रांसफर हो जाते हैं. दिस वे पॉलिनेशन कैन टेक्स प्लेस विद द हेल्प ऑफ इंसेक्ट्स. इंसेक्ट्स विजिट फ्लावर्स टू गैदर नेक्टर. यू मे नोटिस दैट अट्रैक्ट इंसेक्ट्स आर ब्राइटली कलर्ड, प्रोड्यूस अ सेंट. पोलन ग्रेन्स स्टिक टू द बॉडी ऑफ विजिटिंग इंसेक्ट्स. When they sit on another flower, the pollen grains get transferred to the stigma of the flower. Now children, pollination by winds. Some flowers have small colorless flowers. तो इनके भी तो pollen grains को transfer होना है. तो अब इनके जो pollen grains होते हैं ना children, they are very lightweight. बहुत हल्के होते हैं जो कि easily blow हो सकते हैं with the help of wind.
The flowers are structured in such a way that even slight breeze disperse and carry away the pollen grains. Now, pollination by water. In aquatic plants, Tushar, ye door please close kar doge. Thank you. Pollination by winds, pollination by water. Now, children, in aquatic plants such as Vallisneria, Hydra, Hydrilla, अब क्या होता है कि जो पॉलिनेशन है उसको किससे होगा, वो होगी थ्रू वाटर. तो यहां पर जो पोलन ग्रेन्स हैं वो कैसे होने चाहिए, वो होने चाहिए स्पॉन्जी. दे कैन ट्रेवल थ्रू वाटर. नाउ हैव अ लुक ऑन एक्टिविटी चिल्ड्रन. टू स्टडी द पार्ट्स ऑफ डिफरेंट फ्लावर मटेरियल रिक्वायर्ड. फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लावर्स अ रेजर ब्लेड. Collect at least four different type of flowers. Identify their sepals, petals, anthers, filament, stigma, style and ovary. Cut open the ovary and check if it contains ovules. Prepare a flower sheet by drying a whole flower and its separate parts. Note down your observations in the table given below. तो यहाँ पर आप अपने flowers के नाम लिखेंगे और यहाँ चाहे आपको नोन है चाहे अननोन है. अब आप फिर देखेंगे कि इसके अंदर मेल पार्ट प्रेजेंट है, फीमेल पार्ट प्रेजेंट है या दोनों ही प्रेजेंट है. और इस ये एक ऑब्जर्वेशन चार्ट बना के आप अपनी मैम को दिखाएंगे. नाउ चिल्ड्रन फर्टिलाइजेशन. अब क्या है कि पोलन ग्रेन्स तो स्टिग्मा पे लैंड कर गए. नाउ स्टिग्मा में क्या स्टार्ट होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट. तो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को हम बोलते हैं पिस्टल या कार्पल या फिर साइंटिफिक लैंग्वेज में इसको हम बोलते हैं गायनेशियम. तो इट स्टार्ट्स विद स्टिग्मा. सबसे पहले पोलन ग्रेन्स कहाँ लैंड करते हैं, स्टिग्मा पे. तो स्टिग्मा फॉर्म्स द लैंडिंग प्लेटफॉर्म फॉर द पोलन ग्रेन्स. अब जब पोलन ग्रेन्स यहाँ पे लैंड करते हैं तो नाउ वी हैव अ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जिसको बोलते हैं स्टाइल. एंड स्टाइल ऑफ किस में जाके खत्म होती है, इन अ स्वॉलन पार्ट जिसके अंदर ओव्यूल्स एग्स प्रेजेंट होते हैं जिसको हम बोलते हैं ओवरी. तो स्टिग्मा पे लैंड कर गए. नाउ अब क्या होता है, यहां से ही जहां पर पोलन ग्रेन्स आके स्टिग्मा पे लैंड करते हैं वहां एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनना शुरू होता है जिसको बोला जाता है पोलन ट्यूब. अब ये पोलन ट्यूब जो है पूरी जाती है स्टाइल से होती हुई जाती है ओवरी से और ओवरी को पेयर्स करके ये खुलती है ओव्यूल्स के पास. तो इसी पोलन ट्यूब के थ्रू पोलन ग्रेन्स जो हैं वो नीचे की तरफ को ट्रैवल करते हैं, रीचेस द एग सेल्स एंड फ्यूज विद इट टू फॉर्म द जाइगोट. पोलन ट्यूब ग्रोज डाउनवर्ड थ्रू स्टाइल टुवर्ड्स द ओवरी कैरिंग मेल गैमीट्स इनसाइड इट. व्हेन द टिप ऑफ पोलन ट्यूब रीचेस द ओवरी इट ओपन्स एंड अलाउइंग द प्रोसेस मेल गैमीट एंटर द ओव्यूल. Male gamete then unite with the egg or the female gamete and this process is called as fertilization. Or fertilization mein kya bana bacho? Fertilization se jo now fertilization se banta hai fertilized egg jise hum bolte hain zygote. To male cell jo hai fuse kar jata hai female cell ke saath resulting in the process called as fertilization and fertilized egg is now called as zygote. Fir aati hai bachcho seed. Fertilized egg begins to divide. Ye divide hota rehta hai ovule ke andar hi and develops into an embryo. Aur embryo further division ke baad banata hai seed. Besides the embryo, ab seed ke andar aur kya present hota hai? Seed ke andar present hote hain one or two cotyledons. Cotyledon serves as the food for the developing seed. The outer covering of the seed is called seed coat. To study the germination of bean seed, children, इसके लिए आप क्या करोगे? आप राजमा के दाने ले लो, साथ में वाटर लो और एक वेसल लो. Soak some bean seeds overnight. Carefully remove the seed coat of one seed and split the seed. अब आप क्या करो, राजमा के ऊपर से आप उसका सीड कोट हटाओ और उसके दानों को खोल के देखो तो आपको वहां पर एक छोटा सा प्लांट दिखाई देगा. इसमें जो ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है दिस इज कॉल्ड एज प्यूम्यूल जो कि शूट में डेवलप करेगा. और ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है दिस इज कॉल्ड एज रेडिकल जो कि रूट्स में डेवलप करेगा. और ये जो राजमा आप खाते हो ना ये क्या है, ये इस छोटे से प्लांट का खाना है. जब तक इसको ये
प्लांट सॉइल के बाहर आके खुद अपना फोटोसिंथेसिस ना करने लायक हो तब तक ये इन्हीं दोनों कॉटलिडन से फूड डिराइव करता है. What do you see inside the seed? Do you observe an embryo or baby plant attached to the cotyledon of the seed? Yes, हमें दिखाई देता है ये. Now seed dispersal and its significance. अब seed तो बन गई, उसकी covering कैसी है? Hard outer covering होती है उसमें, जिसको हम बोलते हैं seed coat. अब इसी के अंदर embryo present होता है. अब ये थोड़ी है कि सारी ही seeds एकदम से develop कर जाएंगी. Seeds तभी develop करेंगी जब उन्हें favorable conditions of temperature, water मिलेगी. ऑक्सीजन की सप्लाई उन्हें जब तक नहीं मिलेगी तब तक सीड्स डेवलप नहीं करेंगी. द एम्ब्रियो हैज वन और टू कॉटलिडन दैट स्टोर फूड एंड एन एम्ब्रियोनिकल एक्सिस. द एम्ब्रियोनिकल एक्सिस कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि इसके दो पार्ट्स होते हैं. पहला होता है प्ल्यूम्यूल जो कि ग्रो करता है शूट सिस्टम में, और दूसरा पार्ट होता है रेडिकल जो कि डेवलप करता है रूट सिस्टम में. अ प्लांट प्रोड्यूसेस अ नंबर ऑफ सीड्स That can grow into new plant. अब इन seeds को scatter करना भी बच्चों बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर सारी की सारी seeds एक ही जगह पे गिर जाती हैं, parent plant के पास गिर जाती हैं, तो क्या होगा? वहाँ पर होगा competition, competition for survival. और जो seed fit होगी सिर्फ वही survive कर पाएगी, बाकी seeds जो हैं वो dead हो जाएंगी. Competition किसके लिए होगा? To get the nutrition, टू गेट द सनलाइट, गेट द वॉटर. इसीलिए सारी की सारी सीड्स डेवलप नहीं हो पाएंगी. इसीलिए सीड्स का डिस्पर्सल होना बहुत जरूरी है. ड्यू टू द लैक ऑफ दीज रिक्वायरमेंट इन अ लिमिटेड एरिया द सीडलिंग में डाई, देयरफॉर इट इज नेसेसरी टू डिस्पर्स द सीड ओवर अ लार्ज एरिया. Now, agents for the dispersal of seeds, children, there can be various agents like wind, water, insects, even human beings. Aap yahan pe children, you can see the structure of a seed. Bahut easily visible hai ki seed ke paas do cotyledon hai, iska paas ek radical hai, ye plumule hai jo ki grow karega shoot system mein, aur radical hai jo grow karega root system mein, aur bahar seed ke present hota hai seed coat. तो जैसे हम बात कर रहे थे इस सीड को डिस्पर्स होना बहुत ज़रूरी है. तो डिस्पर्सल किस किस के थ्रू होता है? भाई डिस्पर्सल कैन बी थ्रू विंड. तो ऐसी सीड्स जो हैं दे शुड बी वेरी लाइट वेट, या उनके विंग्स होने चाहिए ताकि वो इजिली फ्लोट कर सके एयर की प्रेजेंस में. सर्टन प्लांट्स अडेप्ट सर्टन फीचर्स सच एज विंग्स, हेयर्स एंड लाइट वेट. दी सीड्स आर डिस्पर्स विद द हेल्प ऑफ विंड. इसके एग्जाम्पल्स है कॉटन, ग्रासेस, डैंडेलियन एंड ड्रमस्टिक्स. डिस्पर्सल बाय वाटर चिल्ड्रन, तो डिस्पर्सल ऑफ वाटर से जो सीड्स हैं उनको अगर डिस्पर्स होना है तो ऐसी सीड्स को कैसे होना चाहिए? दे शुड बी एबल टू फ्लोट ऑन वाटर. फाइब्रस होनी चाहिए ताकि उनके अंदर एयर स्पेसेस ट्रैप हो जाएं एंड दे कैन ईजिली फ्लोट ऑन दी वाटर. तो ऐसी सीड्स कौन सी होती हैं? कोकोनट सीड्स होती हैं, लोटस की सीड्स होती हैं, जो कैन इजिली दे कैन बी डिस्पर्स विद द हेल्प ऑफ वाटर. डिस्पर्सल बाय एनिमल्स चिल्ड्रन, एनिमल्स भी डिस्पर्सल ऑफ फ्रूट्स में हेल्प करते हैं. जैसे कि आपने देखा कि मैंगो का ट्री है या गुआवा का ट्री है, तो मंकी क्या करता है? फ्रूट तोड़ता है और कहीं और चला जाता है, वहाँ पे खाता है और सीड्स फेंक देता है. तो अगर इन सीड्स को फेवरेबल कंडीशंस मिल जाती हैं तो दे विल डेवलप इनटू अ न्यू प्लांट. सिमिलरली आपने देखा है पैरट्स हैं, स्क्विरल्स हैं, ये क्या करते हैं? ये फ्रूट्स को खाते हैं. अब कुछ सीड्स इनकी बॉडी में अनडाइजेस्टेड ही पास हो जाती हैं थ्रू देयर ड्रॉपिंग्स. मैनी फ्रूट्स सच एज मैंगोज, गुआवा एंड ऑरेंजेस आर ईटन बाय ह्यूमंस एंड एनिमल्स लाइक मंकीज. After eating the seeds are often discarded to different locations away from the mother plant. Parrots and squirrels also eat fruit. The undigested seeds are scattered through their droppings germinating in new location. Some seeds like xanthium seeds, अब ऐसी कुछ seeds भी होती हैं बच्चों जिनके अंदर hooks होते हैं, like in case of xanthium seeds. तो ये क्या होता है कि कोई उनके आसपास से जा रहा है तो उसके ये फर में अटक जाएंगे या क्लोथ्स में अटक जाएंगे, और जहाँ पर भी अगर इनको फेवरेबल कंडीशंस मिल गई और ये वहाँ गिर गए हैं तो वहाँ पर नए प्लांट का डेवलपमेंट जो है वो हो जाएगा.
सेल्फ एक्सप्लोजन। अब कुछ फ्रूट्स ऐसे होते हैं जो सेल्फ एक्सप्लोड करते हैं और उनकी जो सीड्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट जगह में स्कैटर्ड हो जाती हैं और फेवरेबल कंडीशंस मिलने पर वो ग्रो कर जाती हैं। फ्रूट्स ऑफ प्लांट्स लाइक पी, लेडी फिंगर, वेरियस ऑफ बीन्स इफ लेफ्ट ऑन द प्लांट ड्राई अप एंड बर्स्ट टू रिलीज देयर सीड्स एट ग्रेट डिस्टेंसेस फ्रॉम द मदर प्लांट। This process does not require any external agent for seed dispersal. Now track your progress, children. A seed contains a hard outer covering which is called the, yes, tell me the answer. It is seed coat. Dash is the male reproductive part of the flower. इसमें आप stamen भी लिख सकते हैं, androecium भी लिख सकते हैं. In the process of dash, the fusion of male and female gamete take place. In the process of fertilization, seeds can be dispersed by wind and water. Now, Clickipedia children. Hummingbird is a small bird about the size of your thumb, but it can carry nectar than more than its body weight. Bats are known to pollinate over 500 plant species, including bananas, peaches, and mangoes. They are also help in keep away insects that feed on plants. Have a look on Wonderbox, children. Oscar Hertwig, German embryologist and cytologist, was the first to recognize that fusion of sperm and an egg cell is required for fertilization. Now the keywords are vegetative propagation, reproduction of a new plant from its parts other than the seeds, sexual reproduction, the process of which specialized cells of both male and female organisms unite to produce an offspring. Fertilization, the fusion of male and female gamete, zygote, the unit formed from the combination of male and female gamete. Pollination, the transfer of male gamete from anthers of a flower to stigma of the flower. Self-pollination, transfer of male gamete from anthers of a flower to stigma of the same flower. Cross-pollination, transfer of male gamete from anther of a flower to stigma of another flower on the same plant or other plant. Now have a look on review zone, children. Take the correct option. Yeast reproduce by, yeast kaise reproduce karti hai? By budding. Bread molds also reproduce by spore formation. Male reproductive part of the flower is androecium. Which of the following is a method of propagating disease-free plants? This is tissue culture. The fusion of male and female gamete is called fertilization. Fill in the blanks. The stamens consist of anther. Children, see the fill in the blanks. The stamen consists of a filament and an anther. The seeds of dash plants is dispersed with the help of wind. तो आप इसमें कोई भी प्लांट का नाम लिख सकते हैं. We can write cotton, we can write dandelion, drumstick, etc. Dash is a part of embryonal axis which give rise to the shoot system. इसे हम बोलेंगे plumule. The zygote develops into an embryo. Plants such as dash can disperse their seeds through explosion. इसमें आप पी लिख सकते हो, लेडी फिंगर लिख सकते हो, इट्स योर विश. स्टेट वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स. यीस्ट रिप्रोड्यूस बाय मेथड ऑफ बडिंग, यस दिस इज ट्रू. Stalk is inserted into sheen for grafting. नहीं, sheen is, sheen को हम graft करते हैं stalk में. Stamens are the female part of a flower. Again, this is
False. Vegetative plants grow faster than those that are produced from seed. This is true. When pollination takes place in different flowers, it is called cross-pollination. Bilkul sahi baat hai. Name the following. Long thin stems of them grow horizontally parallel to the ground. To parallel kaun chalti hain? Ye hote hain runner. A flower that contains both male and female reproductive part, इसे हम बोलते हैं bisexual flower. Reproduction of a new plant from its part other than seed is called as vegetative propagation. The other name of gynoecium, इसमें आप pistil लिख सकते हैं, carpel भी लिख सकते हैं. Transfer of pollen grain from anther to the stigma of a flower is called as pollination. With this, we have come to the end of this chapter. Hope you have understood this chapter nicely, children. Stay tuned for the new video. Till then, goodbye.